राम गर्ग उर्फ धीरेंद्र शास्त्री उर्फ बागेश्वर महाराज समझ गए आप अचानक से चर्चाओं चर्चाओं में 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 पूरे देश विदेशों में भी चर्चाओं में और वो इतने चर्चाओं में कि पर्चे भी आ गए मतलब चर्चे तो हैं और पर्चे भी बट रहे हैं और वो पर्चे बताते हैं कि इनके बारे में क्या क्या लिखा जा रहा है शिकायतें हो रही हैं पुलिस थाने में शिकायतें की जा रही हैं पर्चे बांटे जा रहे हैं और पर्चों में जिक्र किया जा रहा है ऐसा ही एक पर्चा मेरे पास आया ये पर्चा मेरा बिल्कुल भी नहीं यह पर्चा चूंकि मेरे पास आया है और इस पर्चे को मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि इस पर्चे में क्या लिखा है। बागेश्वर यानी कि धीरेन्द्र शास्त्री एक भद्र पुरुष है दिखने में सुंदर है मनमोहक है जुबा पे सरस्वती बैठी है जीवा पे सरस्वती बैठी है और जो अच्छे इंसान होते हैं उनकी जिबा पे सरस्वती बैठी होती है वो जो बोलते हैं वो हो जाता है लेकिन भावावेश में आके या किन्नी बातों में आके वो पता नहीं क्या क्या बोल गए और अब उनकी चर्चाएं और पर्चे दोनों मार्केट में ऐसा ही एक पर्चा बहुत जोरदार तरीके से लाखों लोगों में पहुंच रहा है वो पर्चा है धीरेन्द्र शास्त्री यानी कि बागेश्वर महाराज से जुड़ा हुआ पर्चा पूरा पढ़ के बताऊंगा नहीं बताऊंगा तो आप कहोगे कि सर मजा नहीं आया पर्चा सुन लीजिए पर्चा किसने लिखा है मैं आपको बता देता हूं नरेंद्र कठाड़े हैं जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं श्री छत्रपति सेना के इनका नंबर भी दिया हुआ है महाराष्ट्र के हैं और नागपुर से ही चैलेंज आया था धीरेन्द्र शास्त्री को बागेश्वर महाराज को अब ये पर्चे में एक एक कर पोल खोल रहे हैं क्योंकि इनके खिलाफ पोल खोल अभियान शुरू हो चुका है अब पोल सुन लीजिए क्या है पर्चा लिखा गया है समस्त महा महाराष्ट्रियन को और उन सामाजिक कार्यकर्ताओं धीरेन्द्र कुमार गर्ग उर्फ धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री महाराज उर्फ गदाधारी महाराज उर्फ बागेश्वर महाराज उर्फ चमत्कारी महाराज पिता का भी नाम दिया है पिता का नाम है राम करपाल गर्ग माता का नाम सरोज गर्ग मुख्य पोस्ट ऑफिस कौन सा है गढ़ा जिला छतरपुर मध्य प्रदेश इस पर कानूनी कार्रवाई हेतु मैं पत्र लिख रहा हूं पत्र में क्या है सुनिए धीरेन्द्र यह बहुत ही शातिर और चालाक है यह मैंने नहीं लिखा यह नरेंद्र जी ने लिखा लिखते हैं कि धीरेंद्र बहुत शातिर और चालाक है लेकिन यह खुद को चमत्कारी बताता है गढ़ा गांव के बागेश्वर हनुमान मंदिर का पुजारी है लेकिन अब यह खुद को बागेश्वर पीठ का पीठाधीश्वर बताता है पूरे देश विदेश में यह अंधविश्वास फैलाता है कि बागेश्वर हनुमान मंदिर में श्री हनुमान जी महाराज विराजमान है बाकी और कहीं नहीं और लोगों को कहता है कि मंगलवार यहां पर अर्जी लगाइए आइए आपका सब काम बन जाएगा इसके चक्कर में पड़ के देश विदेश के लोग मंगलवार को हनुमान मंदिर में अर्जी लगाने पहुंच रहे हैं लाखों रुपए का दान कर रहे हैं और दान का सब पैसा धीरेन्द्र अपने ऐशो आराम खर्च कर रहा है है लोग बोल रहे हैं कि सत्संग भवन के लिए दान करो लोगों को सिद्ध श्री यंत्र देता है। और इसके लिए भी रुपया लेता है इसके लिए बाकायदा एक व्हाट्सअप नंबर दिया गया है वो नंबर भी मैं बता देता हूं नंबर लिखा है इसमें नाइन मतलब आठ नौ छ दो छ नौ एक पांच तीन इस नंबर का जिक्र किया गया धीरेंद्र ये देश के सबसे बड़े शहरों में राम कथा का आयोजन करता है इसके लिए धीरेंद्र उस शहर में बागेश्वर धाम समिति का गठन भी करता है तीस लाख मुझे दे दो बाकी का रुपया कथा पे खर्च करो और उसमें से जो भी रुपया बच गया वो समिति का इस कथा में मुख्य यजमान जजमान बनाए जाते हैं इनमें ग्यारह लाख रुपए पांच लाख रुपए लिए जाते हैं कुल मिला पूरे शहर में और पूरे देश में एक कथा के लिए पांच करोड़ रुपए जमा किए जाते हैं भाई तो मेरा भी सर चकरा गया ये तो पांच करोड़ रुपए जमा किए जाते हैं इनमें से एक करोड़ रुपए कथा में लोगों को लाने के लिए खर्चा किया जाता है ताकि कथा में बीस तीस हजार लोगों की भीड़ दिखे और इसमें से एक करोड़ रुपया बैनर पोस्टर पर खर्च किया जाता है ताकि पूरे शहर में धीरेन्द्र की हवा बनाई जा सके झांकी बनाई जा सके इनमें से एक करोड़ रुपए अन्नपूर्णा पे खर्च किए जाते हैं ताकि महिलाओं को घर में खाना ना बनाने पड़े और महिलाएं इनकी कथा में खूब जमकर भीड़ कर सके आगे नरेंद्र बाबू लिखते हैं यहां पर तो बात खत्म होगी कि महिलाएं जमकर भीड़ कर सके अब लिखते हैं धीरेन्द्र जिस शहर में उसकी कथा होती है उस शहर में सबसे बड़े नेताओं को कथा में आमंत्रित करता है हाँ वो तो नेता देखता हूं मैं आता है नेता कथा में आने के बाद उस नेता के साथ वीडियो बनता है

ताकि ये दोनों साथ में वीडियो बना सके और सोशल मीडिया पर वायरल करके ये दोनों मेरे भक्त हैं ऐसा वो प्रचार कर सके धीरेन्द्र है और खुद का प्रचार भी करने करता है खुद को हनुमान जी का अवतार बताता है लोगों के भूत निकालने का दावा करता है किसी भी बीमारी को दूर करने का दावा करता है लोगों के मन की बात जानने का भी दावा करता है धीरेन्द्र के चालाकी का शिकार बड़ी मात्रा में हिंदू धर्म के लोग बन रहे हैं गड़ा मंदिर में हनुमान मंदिर में लाखों रुपए दान दे रहे हैं धीरेन्द्र इतना चालाक है इसको पता है कि लोग दान में आए रुपयों के बारे में पूछेंगे इसीलिए बुंदेलखंड में एक कैंसर हॉस्पिटल बनाने की घोषणा कर दी और बोल दिया है कि 200 करोड़ रुपए से बुंदेलखंड में बागेश्वर धाम कैंसर हॉस्पिटल बनाया जाए ताकि अब अगर कोई पूछे कि मंदिर में इतना दान आता तो कहां जाता है तो, लो, तो लोगों को धीरेन्द्र बताएगा कि मंदिर में आने वाला दान कैंसर हॉस्पिटल में खर्च हो रहा है देश विदेश में धीरेन्द्र ने कथा होती है और इस कथा में अब कैंसर हॉस्पिटल के नाम से रुपया दान में लेने का प्लान भी धीरेन्द्र ने बनाया है 200 करोड़ रुपए की कथा 200 करोड़ रुपए से कैंसर हॉस्पिटल के लिए 700 करोड़ रुपए दान में लेने का प्लान तैयार किया गया है बाकी ताकि 200 करोड़ रुपए से कैंसर हॉस्पिटल बनाए और बाकी बचे 500 करोड़ रुपए विदेश में जाकर मौज मस्ती करें कैंसर हॉस्पिटल बनने के बाद हॉस्पिटल में होने वाली आमदनी में डॉक्टर और धीरेन्द्र ये दोनों पार्टनर होंगे यानी कि हॉस्पिटल बनेगा जनता के रुपयों से और चंदा करेगा धीरेन्द्र इनके निशाने पर अब नागपुर और नागपुर में इसने पांच जनवरी को रेशम बाग में कथा का आयोजन किया और अब एक से दो करोड़ रुपए अन्नपूर्णा के नाम से नागपुर में दान किया नागपुर में नौ दिन की कथा में दस से पच्चीस करोड़ रुपए जमा करने का प्लान धीरेन्द्र ने बना दिया नागपुर जिला में न्याय देवता पुलिस प्रशासन पत्रकार सभी पार्टी के नेता सामाजिक कार्यकर्ता तथा नागपुर जिला के सभी संगठनों से मैं नम्र निवेदन करता हूं कि नागपुर की जनता को धीरेन्द्र शास्त्री महाराज से बचाना है नरेंद्र कठाणे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री छत्रपति सेना इन्होंने साइन भी किया बड़ी गजब की जानकारी है नरेंद्र बाबू के पास धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर अब हम ही धीरेन्द्र शास्त्री से पूछेंगे कि भाई वाकई क्या 500 700 करोड़ का कोई प्लान बनाया है क्या आपने और सबसे बड़ी बात है कि यहां पर यह गौर करने वाली बात है कि कोई जब नौकरी करता है या कोई कोई बिजनेस करता है काम करता है तो स्टेट जीएसटी सेंट्रल जीएसटी इनकम टैक्स ईडी और सीबीआई सारे लोग हिसाब किताब मांगने पहुंच जाते हैं यहां करोड़ों का को चंदा कोई हिसाब किताब ही नहीं मांगता